All right, good morning everyone. Today we are going to continue our topic active and passive voice. You have already learned how to make an active voice into passive voice when we talk about tenses, present tense, past tense and future tense. Now today we will learn how to make passive voice of a sentence which has double object. Passive voice of a sentence which has a double object. But before that, let us quickly revise key objects, what are direct objects and what are indirect objects. There are two kinds of objects, as you know, direct object, indirect object. When you get answer of what in a sentence, that is direct object, and when you get answer of whom, that is indirect object. So example is there in front of you. My father gave me a pen. Now, direct object is what? My father gave me what? A pen. You are getting answer of what? So it is a direct object. Now, my father gave a pen to whom? To me. So to whom ka answer kya hai? Me. So that is an indirect object. Now, how to make passive voice of a sentence with double object? Let us take an example. The same sentence, my father gave me a pen. So first of all, we'll identify subject, verb, direct object and indirect object. So sentence structure kya hota hai beta passive voice mein? Indirect object, because we say that the subject becomes the object and object becomes the subject. अब इस sentence में तो हमारे पास दो object हैं, तो कौन सा object हम पहले लिखेंगे, कौन से object को use करके हम voice बनाएंगे? तो इसमें बेटा हम एक sentence को दो तरह से passive voice बना सकते हैं. हम इन दोनों में से किसी भी object को subject बना सकते हैं, right? So पहले हम क्या pick कर रहे हैं? Indirect object. हम एक इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को अपना सब्जेक्ट बनाते हैं, दैट इज उसका सेंटेंस स्ट्रक्चर क्या रहेगा? इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब देन डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, राइट? देन वी विल ऐड प्रेपोजिशन बाय एंड देन सब्जेक्ट. अगेन वंस अगेन आई रिवाइज, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब plus third form of verb plus direct object plus preposition and subject. तो इस sentence में हमने सबसे पहले indirect object को subject बनाया. So me है, me is objective case. तो जब हम इसको as a subject use करेंगे तो ये I बन जाएगा. So I was given. अब was given क्यों आया? क्योंकि gave is second form of verb, right? तो second form of verb में जब हम passive में सेंटेंस बनाते हैं, देन वी यूज हेल्पिंग वर्ब वॉज और वर्ब डिपेंडिंग अपॉन द सब्जेक्ट. अब यहाँ पे आए हैं तो इसके साथ हम वॉज यूज करेंगे. द नेक्स्ट स्टेप, वी हैव रिटन थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब, आई वॉज गिवन. अब हम डायरेक्ट ऑब्जेक्ट उठा रहे हैं, अ पेन बाय माई फादर, राइट? आई वॉज गिवन अ पेन by my father. अब इसी सेंटेंस को जब मैं डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना रही हूँ, ये है हमारा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट अ पेन, राइट? तो जब मैंने इस ऑब्जेक्ट को उठा के सब्जेक्ट बनाना है, तब मेरा क्या सेंटेंस स्ट्रक्चर होगा? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस वी थ्री प्लस टू. In these sentences, when we make direct object our subject, we have to add preposition to before indirect object, then preposition by and subject. This thing you need to take care of, कि जब हम direct object को as a subject use कर रहे हैं passive voice में, in that case we have to add preposition to from our side. तो अभी इस sentence का हम passive voice देखते हैं. A pen was given. Rest of the rule remains the same. So a pen was given to me. क्योंकि हमारा indirect object क्या है? Me. A pen was given to me by my father. Right?
a pen was given to me by my father. Now there are some more examples. Let us have a look on those examples. They serve us food. Subject, verb, indirect object and direct object. अब मैंने पहले सेंटेंस में क्या किया, मैंने इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना लिया. सो अस का सब्जेक्टिव केस बन जाएगा वी. वी आर सर्व्ड. अब यहाँ पे हमने आर क्यों यूज किया बेटा, क्योंकि सर्व इज द फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब. सो हेल्पिंग वर्ब्स इज एम आर आएंगे डिपेंडिंग अपॉन द सब्जेक्ट, और वी के साथ हम आर यूज करते हैं. सो वी आर सर्व्ड थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब. देन डायरेक्ट ऑब्जेक्ट विच इज फूड बाय देम. सो एक ये हो सकता है कि हम इसका पैसिव वॉइस बनाएं, वी आर सर्व्ड फूड बाय देम. और दूसरा, जब मैं डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना रही हूँ, फूड इज सर्व्ड टू अस बाय देम. अब देखिए, एक ही सेंटेंस है, जब मैंने उसको डिफरेंट वे से पैसिव वॉइस बनाया तो उसमें हमारे पास वर्ब का भी डिफरेंस आया. वर्ब का डिफरेंस इन द सेंस कि फर्स्ट सेंटेंस में हमारा सब्जेक्ट वी था और वी के साथ हम आर यूज करते हैं, बट सेकेंड सेंटेंस में जो हमारा सब्जेक्ट बना दैट इज फूड, फूड इज सिंगुलर है ना, तो उसके साथ वी विल यूज हेल्पिंग वर्ब इज, राइट. अब टू के साथ अस, क्योंकि हमने यहाँ पे इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिखना है, राइट, बाय देम. दिस यू नीड टू टेक केयर बेटा, आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही आपका हेल्पिंग वर्ब होगा पैसिव वॉइस में. नेक्स्ट एग्जाम्पल इज दे हैव, सॉरी, नेक्स्ट एग्जाम्पल इज दे हैव सेंट अस अ लेटर. सब्जेक्ट वर्ब, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट अस एंड डायरेक्ट ऑब्जेक्ट इज अ लेटर, राइट. अब मैंने सबसे पहले इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट से बनाया, मैंने इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना दिया. सो वी हैव बीन, बिकॉज इट इज अ परफेक्ट टेंस, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस. सो आपको पता है कि हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में बी डबल ई एन बीन यूज करते हैं व्हेन वी मेक इट पैसिव. सो वी हैव बीन सेंट अ लेटर बाय देम, क्लियर. एंड व्हेन आई पिक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट टू मेक इट अ सब्जेक्ट तो क्या बन जाएगा, अ लेटर हैज बीन सेंट. अगेन आप वर्ब को नोटिस करिए ध्यान से बेटा, यहाँ पे सेम सेंटेंस है, जब मैं उसको पैसिव वॉइस में चेंज कर रही हूँ, अगर मैं इस सेंटेंस में इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाती हूँ तो मेरा हेल्पिंग वर्ब हैव यूज हो रहा है, क्योंकि वहां पे प्लूरल है हमारा सब्जेक्ट, वी है, वी के साथ हम हैव यूज करते हैं. एंड इफ आई एम पिकिंग अप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट अ लेटर, तो लेटर सिंगुलर हो गया, तो हमारा जो हेल्पिंग वर्ब है दैट विल बी अकॉर्डिंग टू सिंगुलर सब्जेक्ट. सो अ लेटर हैज बीन सेंट टू अस बाय देम, राइट. नाउ सेंटेंसेस, एक्सेप्शंस आर देयर. They made him king, right? Passive क्या है? He was made king by them. अगर हम by them ना भी लिखें तो भी चलेगा, right? पर again in this sentence हमारे पास दो objects हैं, him and king. पर इसमें हम इसको two ways से passive sentence नहीं बना सकते. That is why I have told you that exceptions are there. The king was made to him by them is wrong. Right. Next is they named their son Victor. Their son was named Victor. Is it clear? So I hope that this concept of double object in passive voice is clear to you.